पेट्स के अंदर हेमेटोमा बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, जिससे कि कान के अंदर फ्लूइड बढ़ जाता है, तो उसको ऑपरेट कराएं। ऑपरेट के साथ साथ अपने वेट के साथ में जो वेट ऑपरेट करता है तो स्पॉन्ज भी लगवाएं। स्पॉन्ज एक बहुत अच्छी चीज है, बस्टर कंपनी का आता है ये। इस तरह का स्पॉन्ज लगाने से बेनिफिट ये रहता है कि जितनी भी इसकी डिस्चार्जिंग होती है, कई बार डॉग बहुत अग्रेसिव होते हैं, आप ड्रेसिंग क्लीनिंग नहीं करा सकते हैं, तो जो भी इसका लिक्विड निकलता रहेगा वो उसके अंदर एब्जॉर्ब होता रहेगा और आफ्टर ए वीक आप इसको हटा सकते हैं। इससे आपको ड्रेसिंग की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बहुत अच्छा विकल्प है इसके लिए। एयर हेमेटोमा के लिए आप स्पॉन्जिंग लगा के करें तो बहुत अच्छा रहेगा इसके लिए।